आप लोग आई होप सब लोग बढ़िया हो गए। तो गाइस इस वाली वीडियो में मैं लेके आऊँ 45,000 का ओनली 45,000 का पीसी बिल्ड, लेकिन का इतना बढ़िया पीसी बिल्ड है ना कि पूछो मत। और इसमें आपको मैं बता दूँ तो गाइस इसमें राइजन 5 4600G मिलने वाला है आप लोग को, एकदम मतलब बढ़िया प्रोसेसर है। तो हमने इसमें मदरबोर्ड के लिए यूज़ देख सकते हो गाइस, टोटल है 45,531 रुपये। तो इसमें हमने मदरबोर्ड के लिए यूज़ किया है 7,500 रुपये में आने वाला B450 MSI की तरफ से B450 Pro VHD Max गेमिंग मदरबोर्ड। और इसमें हम लोग ने ये XPG की तरफ से आने वाली DDR4 रैम लिए है 16 GB 68 GB की 2 स्टिक है इसमें। तो ये 6,990 रुपये की आती है। और जेब्रॉनिक्स की तरफ से आने वाला जेप ट्रांसफॉर्मर गेमिंग कीबोर्ड माउस कॉम्बो जो कि 1,300 रुपये का आता है। और WD ब्लू की तरफ से 1 TB 7200 RPM की हार्ड डिस्क है जो कि 3,300 रुपये में आ रही है। और ANT स्पोर्ट्स की तरफ से आने वाला 500 वाट का पावर सप्लाई है जो कि 1,854 रुपये का है। और वैसे एंटवीनो की तरफ से आने वाला वॉरियर प्रीमियम गेमिंग कैबिनेट है जो कि 6,990 रुपये का है। और 7 फैन है और RGB सिंक के साथ आता है। और XPG की तरफ से आने वाला 256 GB RGB का ये आपका SSD देखने को मिल जाता है। 256 GB का SSD है। और गाइस प्रोसेसर में बात करें तो गाइस प्रोसेसर अपना आता है Ryzen 5 46,000G जो कि 6 कोर और 12 थ्रेड के साथ आता है 14,450 रुपये का। और टोटल इसका आ रहा है अपना 45,531। तो और गाइस अगर आप चाहो तो इसमें एक थोड़ा सा और बजट बना के कोई सेकेंड हैंड ग्राफिक्स कार्ड भी लगा सकते हो। और अगर आपको ये पीसी बिल्ड करवाना है तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो। मतलब पीसी बिल्ड के लिए सामान चाहिए, मैं यह सारा सामान आपको अवेलेबल करवा सकता हूँ। अगर आपको ये सब चाहिए तो आप मुझे कांटेक्ट करो, मैं आपको ये सारा सामान अवेलेबल करवा दूँगा। और गाइस इसी के साथ हमारी वीडियो होती है एंड। और सब्सक्राइब करना प्लीज़ मत भूलना गाइस, बहुत मेहनत लगती है।